हे गाइस, सो वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज मैं फिर से वो चैलेंज करूँगी। पहले मैंने करा था मैग्नम के साथ, अब मैं करूँगी किट कैट के साथ। एंड ये है मेरी आइसक्रीम एंड दिस इज माय क्रॉसन। तो इसलिए मैं किट कैट ही ले आई। क्या दिख रहा है? पहले गाइस, किटकैट के साथ भी बहुत टेस्टी है। आप मैग्नम के अलावा किटकैट भी ट्राई करते हो, बहुत टेस्टी। मैं इसको एंजॉय करती हूँ, आप भी जाके किटकैट लेके किटकैट ट्राई करो। बाय बाय।